أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی جسے چاہیں عزت دیتے ہیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی جسے چاہیں ذلت دیتے ہیں اور وہی ہر چیز پر قادر ہیں. آج کل پاکستان اور ٹیلی ویژن کی دنیا کے دوستو، یہ وا ٹی وی یوسٹن ٹیکسس سے خادم پاکستان و غلامان رسول جان شائق آپ سے مخاطب ہے اپنے پروگرام حالات حاضرہ کے ساتھ اور سلام عرض کرتا ہے. ناظرین، پچھلے کچھ دنوں سے ہم عمر شریف پر باتیں کر رہے ہیں کہ ماں ہسپتال کے نام پر کیا کیا گیا، وہ کیوں نہیں بنا، پیسہ کہاں گیا، آڈٹ رپورٹ کہاں ہے. یہ ساری چیزیں اب ہم عدالت سے سوال کرنے لگے ہیں کہ عدالت ہمیں عمر شریف سے لے کے دے تاکہ ہم عوام کے سامنے رکھ سکیں. ہم عمر شریف پر کوئی الزام نہیں لگانا چاہتے جب تک کہ الزام عدالت کے کٹہرے میں وہ مجرم ثابت نہ ہو جائے. جب وہ مجرم ثابت ہو جائے گا عدالت کے کٹہرے میں، تو پھر اس کے اوپر پھر جو بھی کاروائی ہوگی وہ کی جائے گی. اگر وہ بے گناہ ہے، اگر اس نے کوئی قصور نہیں کیا، تو ہم ہاتھ جوڑ کر اس سے معافی مانگ لیں گے، کیونکہ اسلام میں کسی پر تہمت لگانا بہت سا گناہ، ہم اس پہ کوئی تہمت نہیں لگا رہے. ہم صرف سوال کر رہے ہیں اسی طرح جس طرح خلفہ راشدین کے حضرت عمر سیدنا عمر فاروق پر سوال کیا گیا تھا کہ لباس تو نے کیسے بنایا. اس پہ کوئی غیر اسلامی چیز نہیں، کوئی غیر انکانسٹیٹیوشنل چیز نہیں. وی آر دا میڈیا اینڈ وی کین آسک دا کوشچن ایٹ اینی ٹائم، ویئر دا منی از، واٹ یو ڈیڈ ود دا منی، ہاؤ دا منی واز ریز اینڈ ویئر دا منی واز اسپینڈڈ. دیٹس آل وی آر آسکنگ، شو اس دا پروف دا ملینز آف ڈالر وچ یو ہیو ریزڈ ان امریکہ اینڈ ادر کنٹری ٹو بلڈ دس مدر ماں مینز مدر ہاسپٹل. Why the 10 years hospital is not been completed? That's my simple question. اس پر طارق امیر کو گالیاں دی گئیں، قتل کی دھمکیاں دی گئیں، مجھ کو قتل کی دھمکیاں دی گئیں، گالیاں دی گئیں. میں نے ان کے ایک دوست کے جو یوسٹن میں گاڑیوں کا کاروبار کرتے ہیں، ان کی ایک ٹیپ ریکارڈنگ بھی کی، جس پر وہ مجھے طارق حمید کو بارے میں کال کر کے گالیاں دے رہے ہیں اور طارق حمید کو اور سب کچھ کر رہے ہیں. اگر وہ میں ٹیپ طارق حمید کو دے دوں اور وہ فورٹ بینڈ کاؤنٹی میں یا ہیرس کاؤنٹی کے ڈسٹرکٹ اٹرنی کے پاس لے جائے، تو یہ صاحب ون آف دیز کاؤنٹی کی جیل میں ہوگا، یا ہیرس کاؤنٹی یا فورٹ بینڈ کاؤنٹی، جو بھی چارجز لے اس کی جیل میں ہوں گے. ذرا آج کا پروگرام جو ہے اس پہ بات کرتے ہیں. آج ہم نے پاکستان کی ثقافت پہ بولنا ہے. ثقافت کو ہم عمر شریف کے ساتھ ضرور رنگیں گے، کیونکہ ٹاپک آج کل بڑا ہاٹ ٹاپک چل رہا ہے، عمر شریف کی ماں ہاسپٹل. تو پاکستان کی ثقافت، ناظرین، دنیا میں ثقافت اس ملک کا ایک سرمایہ ہے. ملینز آف ڈالر ثقافت سے لوگ بناتے ہیں. امریکہ کو دیکھ لیجیے، ان کی ثقافت کو دیکھ لیجیے، ملینز آف ڈالر. یونان ایک غریب ملک ہے، 4,000 جہاز ہیں ان کے پاس، بحری جہاز، وہ آج کل کھڑے ہیں بندرگاہوں پر. ملک تباہ ہو چکا ہے، لیکن ثقافت پر وہ پیسہ بنا رہے ہیں، الیگزینڈر گریٹ پر، ایکراپلس پر، مختلف چیزوں پر پیسہ بنا رہے ہیں. ہمارا پاکستان کیوں نہیں بنا رہا؟ خوبصورت پہاڑ ہیں ہمارے پر، کیٹو ہے، نانگا پربت ہے، ہرن مینار ہے، بادشاہی مسجد ہے، فیصل مسجد ہے، ہزاروں اور ہڑپے کی ہڑپا ہے، منجودار ہوا ہے سندھ میں اور سیرا میں، سیرا کی ایریا میں ہزاروں ایسے قلعے اور مختلف چیزیں ہیں جن کو پروموٹ کیا جا سکتا ہے. کیوں نہیں کر رہے ہم؟ کیوں ثقافت کو سامنے رہے؟ کیوں ہمارے سفیر روٹیاں پاڑنے کے لیے اور ڈیلیں بنانے کے لیے بیٹھے ہیں؟ کیوں کیوں ہمارا کونسلر یوسٹن میں کچھ نہیں کر رہا؟ ناظرین، کونسلر پہ بات نکلی تو یہاں پر ایک بات بتاؤں. میں ایک فوجی کا بیٹا ہوں، برگیڈیئر شامی کا، جس نے کھیم کرن جیت کر پاکستان کو دیا تھا، برگیڈیئر شامی کا بھتیجا ہوں. برگیڈی شام کی بیٹی یہاں پر تھی شہر میں جب 6 ستمبر کا پروگرام ہوا. ایک کرنل نے ان سے سوال کیا تھا کہ بھائی ان لوگوں کو کیوں نہیں بلایا؟ تو پتہ ہے کونسلر نے کیا کہا؟ میں تھوڑی بلاتا ہوں، وہ جو ای میل ایڈریس نہیں ہوگا ان کے پاس. ارے واہ، تو کیسا کونسلر ہے، کتنا انفارم ہے. ویسے تو کہتا ہوں آؤ مجھے ملو. یہ شہر میں ایک میوزیکل چیئر ہے، ہماری پرابلم ہی یہ میوزیکل چیئر ہے. دنیا میں کہیں بھی چلے جائیں، بھارت میں، یونان میں، فرانس میں، کہیں بھی،
वहाँ की सकाफत जो है उस मुल्क के लोग मिलकर सकाफत को आगे बढ़ाते, हमने एक म्यूजिकल चेयर बनानी है, इसके इर्द गिर्द घूमो, अखबार में हमारी तस्वीरें, हर चीज़ में हमारी तस्वीरें। आप ह्यूस्टन का कोई भी अखबार उठा के देख लें, वही 150 लोगों की तस्वीरें बार बार घूमती हैं। क्या यही 1.5 लाख की कम्युनिटी है पाकिस्तानी की जो इस शहर में? क्या मंतिक है मुझे समझ नहीं आता। अखबार वाले को $400, $500, $200 दो दो, जो मर्जी छुपा लो उससे, जितनी मर्जी फोटो में लगवा लो। वो तो साफ कहते हैं, हमने को मुफ्त में थोड़ी लगाएंगे, पैसे लिए लगाने के। और तो और हमने अपने म्यूजिक को भी खुदा हाफिज कर दिया। नाज़रीन, यहां पर सकाफत में बात करते हुए एक बात कहूंगा मैं आपसे, मुझे एक चीज साबित कर दी है कि भारत के किसी भी प्रोग्राम में रेडियो पर कितने पाकिस्तान के नगमे बजते हैं। समझा? उनके किसी भी कल्चर शो में, उनके मुल्क में या मुल्क से बाहर, कितनी बार पाकिस्तान के फनकारों की सालगिरह पे केक काटा गया या उनकी बरसी पे दुआ मांगी गई? है कोई सबूत आपके पास? कुछ नहीं है ना, वो नहीं करते, उन्हें क्या पड़ी, गुलाम तो हमें उनके। नाज़रीन, सकाफत में बात हो रही है तो सकाफत किसी भी मुल्क का बहुत बड़ा सरमाया होती है। मलका तरन्नम रुझान जब भारत गई तो उन्हें रेड कारपेट वेलकम दिया गया, इसलिए कि उन्होंने अर्न किया, वो आवाज़ दुनिया में कहीं नहीं थी। मेहदी हसन सब जब भारत जाते थे या नुसरत फतेह अली खान, तो उनको वेलकम किया जाता था। उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि मैं भारत जाके पॉपुलर हूँ, क्या ये लोग भारत जाके पॉपुलर हुए? मेहदी हसन साहब तो पॉपुलर होने के बाद भारत में गए, उन्हें जरूरत ही नहीं इंडिया जाने की थी। इंडिया ने हाथ जोड़कर गुलाम अली और मेहदी हसन साहब को, मलका तरन्नुम रुझान को बुलाया, कोई एक फनकार के, नुसरत फतेह अली खान साहब को, राहत फतेह अली खान को, फनकार हैं, सरमाए हैं पाकिस्तान का। हमने क्या असर कर दिया पाकिस्तान का? पाकिस्तान के फाइनेंशियल हालात खराब है इस वक्त, कहां से कहां मुल्क जा सकता है सकाफत से, टूरिज्म से। नागा पर्वत है आपके पास, K2 है आपके पास, वो दुनिया बर्फ के लिए तरसती है, जब बर्फ पड़ती है दुनिया में तो वहां पर भी स्की होती है। पाकिस्तान के पहाड़ों में 12 महीने बर्फ पड़ी रहती है, कई ऐसे एरियाज हैं वहां स्की स्लोप्स क्यों नहीं बनाते हम, ताकि दुनिया को बुलाकर वहां पर स्की करवाई जाए, वहां पर विंटर ओलंपिक करवाई जाए, क्यों नहीं करते? किसका काम है ये? अम्बेसियों का, हुकूमतों का, क्यों नहीं करती हुकूमत? अम्बेसडर क्यों खामोश है? रोटियां पाड़ने पे लगे हुए हैं, डीले बनाने पे लगे हुए हैं। नाज़रीन, एक बात बताऊं, दुनिया में न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी में पाकिस्तान की न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी इज वन ऑफ द बेस्ट अमेरिका के स्टैंडर्ड की। हमारी मिसाइल टेक्नोलॉजी अमेरिका से टक्कर लेती है, तरकिया था अमेरिका उससे, और वो जो यानी गद्दारे पाकिस्तान था, मैं उसे गद्दार कहता हूँ, मुझे कोई डर नहीं, इसलिए वो जो मिस्टर 20% भी उसे लोग कहते हैं, उस गद्दारे पाकिस्तान मिस्टर 20% से किस तरह से उसको रुकवा दिया गया, कश्मीर के बिल बोल उड़वा दिए गए उसी की बीवी के जरिए। पाकिस्तान की सकाफत को नुकसान किसने पहुंचाया? भुट्टो साहब ने बेइंतहा नुकसान पहुंचाया, भुट्टो साहब ने पाकिस्तान की सकाफत को, पाकिस्तान के कल्चर को, सब कुछ नेशनलाइज कर लिया। क्या किया उन्होंने? मियाँ साहब के बारे में अब एक बात कहूं, सकाफत से बहुत प्यार करते हैं मियाँ नवाज शरीफ साहब, उनके वालिद बड़े मियाँ साहब, अल्लाह ताला उन्हें जन्नतुल फिरदौस में जगह दे, उन्होंने बहुत मेहनत की है फाक लॉन्ड्री बनाने में। मेरी फैमिली इनको अमृतसर से जानती है, बहुत मेहनत की उन्होंने, बहुत मेहनत की बड़े मियाँ साहब ने। और जब नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ने आंखें खोली, दे हैव गोल्डन स्पून इन देयर माउथ, क्योंकि उनके बाप ने मेहनत की थी। आपके वालदैन भी आपके लिए मेहनत कर रहे हैं। इस सकाफत को प्रमोट कीजिए, देखिए आपके पास भी क्या आता है, दौलत लाती है कैसे आपके पास। ह्यूस्टन में भारत का एक प्रोग्राम होता है, लाखों रुपए खर्च कर दीजिए, लाखों डॉलर खर्च कर दिए जाते हैं, और पाकिस्तान का प्रोग्राम $9 में बेच दिया जाता है उमर शरीफ का। अब बात यह होती है यहाँ पर, क्या माधुरी दीक्षित $9 में आती बूढ़ी माई? वो आती $90 में भी ना आती, उसकी टिकट तो 2-2, 3-3 हज़ार थी बुढ़िया की, और उमर शरीफ की $9। चाहिए तो ये था कि उमर शरीफ मुन्ने को कॉल करता, मुन्ने मैं प्रोग्राम नहीं कर रहा $9 में, मत कर मुझे, मच भेज मुझे। लेकिन उमर शरीफ को प्रोग्राम करने थोड़ी आया था, वो तो अपनी फंड रेजिंग करने आया था। उसने तो कुछ दिन के बाद $80,000-$90,000 या जो भी मिला, मुझे एग्जैक्ट फिगर नहीं पता, वो लेकर खिसक गया,
वो क्या किसको? तो नाजी जरा सोचिए, अभी चंद दिन पहले की बात है, इस वीकेंड पर ह्यूस्टन में क्रिकेट मैच हुआ भारत और पाकिस्तान का, ऑफ कोर्स वी लॉस्ट, इज अ मैटर, खेल कूद में सब कुछ होता है। बेहतरीन प्रोग्राम अरेंज किया गया, कुछ जो थी या एक मील चल के रहा और ये करो, कुछ चीजें रह गई थी, उस स्टेडियम को बनने में भी टाइम लगेगा थोड़ा सा, लेकिन वो बहुत मेहनत कर रहे हैं लोग, उनको अप्रिशिएट कीजिए। अब सारे रेडियो वाले कहते हैं क्योंकि उन्होंने बहुत पैसा खर्चा था इस पे, एडवर्टाइज किया था, सब कुछ किया था, हमारे रेडियो की वजह से वहां हमने स्टेडियम भर दिया हमने। अरे स्टेडियम किसी रेडियो स्टेशन ने या टीवी स्टेशन ने नहीं भरा, वो सोशल मीडिया की वजह से भरा गया। खालिद नबी ने बेइंतहा मेहनत की, मैं सलाम करता हूं खालिद नबी साहब को, डॉक्टर खालिद नबी को सलाम करता हूं, उसने बेइंतहा मेहनत की उस प्रोग्राम के ऊपर और वो मेहनत फल लाई। आप अगले साल वो इससे भी अच्छा प्रोग्राम करेंगे, उससे अगले साल उससे भी अच्छा प्रोग्राम करेंगे, एंड दैट सो ऑन। फिर वो मिशेल पास करके अपनी कम्युनिटी के किसी हाथ साहब के हाथ में पकड़ा जाएंगे, अल्लाह करे वो भी ऐसा ही करे, हम सबने से यहां बैठे तो नहीं रहना ना। खालिद नबी साहब ने क्रिकेट की बहुत खिदमत की है ह्यूस्टन के अंदर, बहुत खिदमत की, बहुत मेहनत की उन्होंने क्रिकेट के अंदर। और आज देखिए वो जिस नौजवान ने वो स्टेडियम बनाया, अल्लाह उसका भला करे, भले कितनी भी दूर था, जैसा भी था, बना दिया उसने। अब पाकिस्तानी कम्युनिटी के पास एक मकाम है जहां पर क्रिकेट भी हो सकती है, साकर भी हो, सब तो कुछ हो सकता है, हमारी कम्युनिटी का स्टेडियम है, उसे सपोर्ट कीजिए, आप कीजिए उसे सपोर्ट। आप सकाफत में बात होती, भारत तकरीबन 4-5 हजार फिल्में साल में बनाता है। नाजीन जरा मेरी बात को गौर से सुनिएगा, कि इसमें बड़ा वजन होगा, आप देखेंगे कि जो मैं कह रहा हूं बिल्कुल सही कह रहा हूं। 4-5 हजार फिल्में, बल्कि हो सकता है इससे भी ज्यादा बनाता हो, दुनिया का हाई, हॉलीवुड से भी बड़ा कमर्शियल पॉइंट इंडिया है फिल्मों में। लेकिन इंडिया की कितनी फिल्में हिट होती हैं? 12, 13, 4, 8, 9, ये बहुत ज्यादा बता गया आप। पाकिस्तान में क्या प्रॉब्लम थी कि हमारे जो स्टूडियो ओनर थे या जो डायरेक्टर प्रोड्यूसर वगैरह थे, वो हड़प्पे की खुदाई के जमाने की इक्विपमेंट यूज करते थे, और अगर कोई फिल्म स्टार चाहिए होती थी तो हीरा मंडी भागते थे। तो सदिया में उठ दी आई, तेरे प्यार ने होश बुलाई, माही वे मेरे हाण दिया, वहां से जाके हीरा मंडी से उठा के छोकरी ले आते थे। भारत में कॉलेज ग्रेजुएट लड़कियां आती थी, पढ़ी लिखी थी, सब तालीम याफ्ता थी, होता गा उनमें भी एक जमाने में ऐसा, लेकिन अब जमाना वहां बदल चुका था, वो तरक्की करने लगे, सारे उनके फिल्म स्टार पढ़े लिखे यूनिवर्सिटियों से आने लगे, हमारे अब भी राजा बाजार से उठ के आते हैं। खैर बहरहाल उसमें कुछ लेना देना है, वो भी फनकार हैं, बड़े जबरदस्त फनकार हैं वो। अब करना क्या चाहिए हमें, कि हमें इंडस्ट्री को फ़रोग देने के लिए तालीम याफ्ता लोगों को रिक्रूट करना चाहिए। आप पाकिस्तान के ड्रामे क्यों कामयाब हो रहे हैं? सब पढ़ी लिखी लड़कियां, पढ़े लिखे लड़के हैं, हर कोई यूनिवर्सिटी से उठ के आ रहा है। लड़कियों के उसमें आने की एक वजूहत ये भी है कि एक दो ड्रामे के आने के बाद इतनी हिट हो जाती हैं कि बेपनाह रिश्ते आने लगते हैं, माँ बाप उनके अच्छी जगह रिश्ता कर देते हैं, एक वजह ये भी है। और लड़कों के साथ भी ऐसे ही होता है, एक से एक नंबर का रिश्ता उन्हें आने लगता है, पढ़े लिखे घरों में उनकी शादियाँ हो जाती हैं, उनका वो मुस्तकबिल। अब वो हमारे मुल्क, जब हम बच्चे थे तो अगर जब हम लोग रेडियो टेलीविजन में आए तो लोग कहते ना कंजर है गने, ये कंजर खान है, लोग कंजर कह के बुलाते थे। आप ये आर्ट है, हम अपनी सकाफत को कंजर खाना कहते थे। वक्त बदलता है ना, अब तलीम याफ्ता लोग आए तो वो कंजर खाना अब सकाफत खाना बन गया। सही मैंने क्या कहा? हैविंग सेड दैट, पाकिस्तान की फिल्में अब हिट होने लगी हैं। ARY ने जो मेहनत इसमें की है, या और चैनलों में, या प्राइवेट प्रोडक्शन जो आ रही है, टॉप के कैमरे उन्होंने खरीदे हैं। मेरे पास एक कैमरा था ब्लैक मैजिक, मैंने पाकिस्तान के एक बहुत बड़े डायरेक्टर अपना सैयद नूर साहब, उनको कॉल करके बताया कि मेरे पास ब्लैक मैजिक, वो की होता है ब्लैक मैजिक, एक कैमरा मेरे को रेड है। मैंने कहा नूर साहब ये रेड से बेटर है और उससे बहुत सस्ता है, 75% सस्ता है उससे। आज पाकिस्तान की हर प्रोडक्शन ब्लैक मैजिक यूज कर रही है, वही कैमरा जो मेरे पास है, क्योंकि वहां पर आम हो गए, उनको याद है बड़ी बड़ी चीज है, आज सिनेमा कैमरा है। अब और कैमरे आ गए, बेहतरीन इक्विपमेंट आ गई, हर प्रोग्राम कंप्यूटर में अवेलेबल है, आप खरीदें, डाउनलोड करें और म्यूजिक वहां से बनाएं। पाकिस्तान के पास टैलेंट है। आपको पाकिस्तानियों की एक बात बताऊं, दुनिया की बेहतरीन टेक्नोलॉजी जो न्यूक्लियर है पाकिस्तान के पास है, मिसाइल टेक्नोलॉजी पाकिस्तान के पास है,
पाकिस्तानी बच्चा जब पैदा होता है तो बड़ी मुश्किल से बैठता है, फिर वो रड़ता है, फिर वो खड़ा होता है, जब भागने लगता है तो नथिंग स्टॉप्स हिम अंटिल ही गोज़ टू द टचडाउन। नाजरीन, पाकिस्तानियों ने अब भागना शुरू किया है, चलने लग गए हैं, अभी तेज तेज चल रहे हैं, आस्ता आस्ता अपना स्टेमिना पकड़ रहे हैं, चल चल के अब ये भागेंगे थोड़ा तेज, फिर और 5 से 10 साल में अगर पाकिस्तान यही करता रहा तो भारत पिछली लाइन में होगा और हम अगली लाइन में होंगे, पहुंच रहे हैं वहां पर। क्यों? कि भारत एक ऐसा मुल्क है जहां पर गोश्त खाने पर गाय का गोश्त खाए आदमियों को मार दिया जाता है, कुत्ते से बदतर मुसलमानों का हाल है, और यहां पर बैठ के सवाए पे क्या ढींगे मारते हैं वो गुलाम कहीं के, क्या बातें करते हैं उस मुल्क में, जब फ्रेंसिक रिपोर्ट आती है तो गाय का नहीं बकरे का गोश्त निकलता है, क्या उस आदमी को वापस ला सकता है? ये भी उनकी एक सकाफत है, हमारी सकाफत वो नहीं है, हम बंदे ऐसे मारते नहीं, हम खुद अपनी सकाफत का गला घोंटते हैं। नाजी चाहिए तो ये कि हमारी एम्बेसियों को इन्वॉल्व होना चाहिए, मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर पाकिस्तान के कल्चर प्रोग्राम कराएं, जैसे यहाँ पर कोई चैम्बर कॉमर्स आई थी पिंडी से, हालांकि उसमें मैं जिक्र नहीं करना चाहता, बहुत लूट मार हुई उसमें, बहुत से लोगों को जाली पैसे लेके वीजे दिलवाए गए और इधर तितर बितर, ये तो मेरा मतलब आप समझ गए, ये अकलमंद को इशारा ही काफ़ी होता है, उसमें मैं नहीं जाऊँगा। मेरे कहने का मसले कि एम्बेसीज को इसमें इन्वॉल्व होकर कल्चरल प्रोग्राम अरेंज करने चाहिए मुख्तलिफ शहरों में, मुख्तलिफ कस्बों में, मुख्तलिफ गाँवों में करके जगह जगह पाकिस्तान के कल्चर को प्रमोट करना चाहिए, और गोरों को बुलाना चाहिए, ब्लैक्स को बुलाएं, हिस्पैनिक को बुलाएं, एम्बेसी उसमें इन्वॉल्व हो, कल्चर को प्रमोट करें। हमारे अपना सैयद नूर साहब ने एक दफ़ा बैठे हुए मुझे कहा हमारी इंडस्ट्री क्या करे, एक ही रात में हमसे पाकिस्तान का आधा पाकिस्तान छिन गया और हमारी इंडस्ट्री तबाह हुई, हैरत की बात है। मैंने कहा नूर साहब मशरकी पाकिस्तान चला गया और आपकी इंडस्ट्री ख़त्म हो गई, आपसे बड़ा बेवकूफ़ कोई नहीं, अरे आपके पास पूरा मिडल ईस्ट पड़ा, तो क्या हुआ अगर आपसे मशरकी पाकिस्तान चला गया तो शाम पकड़ लें, ईरान पकड़ लें। आपको यहाँ ईरान से एक बात बताऊं, एक ज़माने में एक गाना था, तसीम जवेद ने गाना नहीं गाया था, तसीम जवेद को तो उस वक्त कोई जानता भी नहीं था, वो तो शायद उस वक्त नन्ना सा बच्चा था, टाइपर में था उस ज़माने में, एक गाना गाया था पाकिस्तानी सिंगर में, खानम कुजा मेरे, ओ खानम कुजा मेरी, ओ खानम कुजा मेरी, जी कदर नाज मेरे जाने जाना की बनी, ओ खानम, याद आया गाना, ये बाद में तसीम जवेद ने भी गाया, उसके तकरीबन 25 बरस के बाद 30 बरस के बाद उस वाक्य की तसीम जवेद ने गाया, अखर हम बांग्लादेश खो बैठे थे तो हम ईरान की मार्केट को कैप्चर कर सकते थे जहाँ भारतीय फिल्में लगती थी, हम शाम की, लबनान की, मुख्तलिफ मिस्र की, मुख्तलिफ अरब कंट्रीज में, अफ्रीकन कंट्रीज में जाके मार्केट कैप्चर कर सकते, उससे कई बड़ी मार्केट हमें मिलती, और ये हीरा मंडी का पीछा छोड़ते, जितनी भी हीरोइन आती थी वो हीरा मंडी से आती थी, अब वो हीरा मंडी से अब नहीं आती हैं, अब पढ़ी लिखी हैं, सभी कॉलेज यूनिवर्सिटियों से आ रही हैं, इसलिए इंडस्ट्री तरक्की करने लगी, पढ़े लिखे लोग हैं, पहले तो होता था इंग्लिश बोल रहे थे, मानो अंग्रेजी नहीं आती, और यार पंजाबी चिन्ह कौन गल करे मेरे नाल, ये आलम होता था हमारा, अभी आलम नहीं है, पाकिस्तान के स्टार खुल के इंग्लिश बोलते हैं, अभी जवानी फिर नहीं आनी, पाकिस्तान की फिल्म ह्यूस्टन में लगी हुई, चाहिए देखिए, देखिए यार भाई ने क्या बनाया, बड़ी मेहनत की है बेग साहब ने, नदीम बेग ने बहुत मेहनत की है, उसको उसको दाद दीजिए, उसको लिखिए, चुटकी जी उसे, उसे लिखिए फेसबुक पर कि तुमने बहुत अच्छी फिल्म ली, इनकरेज कीजिए इन पाकिस्तानी फनकारों को, इनकरेज कीजिए फैसल कुराशी को, इनकरेज कीजिए हमायूं सैयद को, आशा खान को, इनकरेज कीजिए इन पाकिस्तान के नौजवान फनकारों को कि तुम बहुत अच्छा काम कर रहे हो, अपने कल्चर को आगे लाइए, ये नहीं कि ओ मेरे घोड़े में हैडक हो गई, अगर हैडक इन माई नी, इससे पाकिस्तान बदनाम होता, हमारी जबान तो उर्दू, हमें उर्दू बोलने से शर्म नहीं आनी चाहिए, सलवार कमीज पहनने से, साड़ी पहनने से हमें शर्म नहीं आनी चाहिए, हमारा कल्चर है ये, मैं पहनता हूँ सलवार कमीज, कई बार पहनता हूँ और बड़े फख्र से पहनता हूँ, क्योंकि मेरा ये कल्चर है, पहननी चाहिए हमें। नाज़रीन यहां पर मैं एक बात बताऊं कि मियां नवाज शरीफ साहब बड़े कल्चर्ड आदमी हैं, कल्चर से बड़ा प्यार करते हैं, तो मियाँ साहब फिर क्यों तुसी नहीं कर दे हो, तुसी तो अमरीका आ रहे हो, तुसी अपना दौरा भी कैंसिल कर छड़े है, मियाँ साहब यहाँ पर आकर शिकागो, ह्यूस्टन और शायद लॉस एंजलिस जाने वाले थे, लेकिन उन्होंने किन वजूहात पे कैंसिल किया
शर्म आती है उसकी बात करते हुए, लेकिन बात सही है। उनको ये इन्फॉर्मेशन दी गई कि अमेरिका के अंदर आपके साथ वही होगा जो ईद की नमाज पर इकबाल डार के साथ हुआ, और तरीके इंसाफ जूतों से आपका वेलकम करेगी। इस तरह की बातें तक पहुंचाई गई। मियाँ साहब इसे खुद पलवाना दे खानदान व्याह किया है, तुहानू किस चीज़ का डर है? असी को हथा च चूड़ियां पाई हुई सन। सोचे मैंने क्या कहा, आपको आना चाहिए। आज भी मैं आपसे यही कह रहा हूं, आइए, यू आर मोस्ट वेलकम। आप पाकिस्तान के वजीर आजम हैं, सिर्फ नून लीग के नहीं। आपने न्यूयॉर्क में जो सिर्फ नून लीगी लोगों से मिले, आपने हमारा दिल दुखाया उसमें। मियाँ साहब तुसी पूरे पाकिस्तान दे वजीर आजम, पूरे पाकिस्तान ने तन वजीर आजम बनाया है, तुहानू किस चीज का डर है? जो दूसरे वजीर आजम बन गए तो देखांगे असि कि दो बंदे ने। Until then, we'll see. If they become Wazir Azam of Pakistan, Prime Minister of Pakistan, then they're most welcome. A presidential election is going to happen in America. People of the United States, on electoral vote, wo pick karta hai president ko. To jab wo pick karenge, then the person becomes the president of the United States and everybody respect because he's the president of America. He's under the red, white and blue flag. President, one president, who represent the entire country. He's not a president only for Democrat Party or Republican Party. He's a president for the entire United States. Regardless of race, culture, he is your president. Same way should be in Pakistan. Prime Minister for the entire Pakistan, regardless of the party. Why we don't do that? Why do we don't believe in that? Look at the Constitution of the United States of America. We, the people of the United States of America, in liberty and justice for all. किसने लिखा? हम जैसे इंसानों ने। They wear the pants the same way we wear pants. They go use the bathroom the same way I use the bathroom and you use the bathroom. They were not special people come from earth or heaven. Just think, normal people. Why can't we write that kind of constitution like the United States? Why? What's wrong with that? Why can't we have a democracy same way like America and other countries have? But India, there's no democracy. I don't believe India has democracy because they killed a man who was eating a meat. They say he eat a cow meat. Huh? Can they kill you in America because you eat the cow meat? Then they had to kill all Americans because they all eat steaks and ribs. In India, they just have murdered a Muslim because they say you eat a cow meat. Is a mother of God to them. Look at that. The country called themselves a democratic country who kill a citizen because he eat a cow meat. And when the forensic report came, that was not a cow meat, that was a goat meat. Oh my God. What a shame. But let's talk about Saqafat of Pakistan. I went a little bit here to just to give you an example. कि उनको देखें, उन्होंने भारत में अपनी सकाफत को कैसे प्रमोट किया। आज बिलियंस ऑफ डॉलर्स इंडिया की इकोनॉमी में उनकी सकाफत के जरिए आते हैं। हमारा मुल्क इस टफ हालात से गुजर रहा है। हमारे पास 5 दरिया हैं। दरिया काबुल को तो मैंने डाला ही नहीं उसमें, दरिया सवाद को तो मैंने डाला ही नहीं, कई और दरिया हैं जो छोटे छोटे शहरों में आते हैं, उनको तो हमने डाला ही नहीं। वहां पर हट बनाकर, वहां पर पैडल बोट्स लगाकर, मुख्तलिफ चीजें कर टूरिस्ट स्पॉट बनाकर बहुत कुछ किया जा सकता है। और मनशा मियां तुसी लुटन लिए बैठे हो कि पाकिस्तान कुछ इन्वेस्ट भी करना जे कि इस तो पहले कि तुम अंदर कर दें। क्यों पाकिस्तानियों को इन्वॉल्व भी? हमारा पैसा आपको चाहिए लेकिन हम वोट नहीं दे सकते पाकिस्तान में। यार मियाँ साहब जान दो, एक ही गल हुई, आपको चाहिए मियाँ साहब कि आप आए और हमें कहें आओ वोट दो, हमें अपना नॉलेज दो। What happened to America? Why America is so great? Because America took all educated people and all class of people from all over the world, educated, uneducated, labor. So they brought it, all kind of people, they brought it to the United States. And under that flag, red, white, blue flag, they gave them American citizenship. Now they became an American. They shared their knowledge, their experience in America. They built this country very strong. Mia Saab. The German Jews came, they didn't call them some weird German, they said, we are Americans. The British came to America, they didn't say, we are British, they said, we are Americans. Scotch, Dutch, Irish, we are Americans.
They brought knowledge to this country, education to this country. Why can't you do the same thing? Let us come to Pakistan. Let us share our knowledge and experience to that country. Let us vote. Let us change the system. But no, but you're afraid because of corruption. आपको पता है कि आपने खाना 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 मनवी भाना खाने की पड़ी. कुछ लोग सिर्फ खाने के लिए जिंदा हैं, कुछ जिंदा रहने के लिए खाते हैं. आज मैं बड़ी मजे की बात बताता हूँ. हम जो हाल है ना हमारा, जो नींद है ना, हम लोगों को रात को नींद नहीं आती. अक्सर लोग कहते हैं मनु रात को नींद नहीं आती, यार मेरा कारोबार खराब है, मैं लुटिया गया. नींद जो होती है, नींद एक महबूबा की तरह होती है. सुनिए मैंने क्या कहा, नींद एक महबूबा की तरह होती है. जब वो रूठ जाती है तो बनाना बड़ा मुश्किल हो जाता है. वो नहीं मानती. फिर सुबह 4-5 बजे जब फजर की नमाज का वक्त होता है तो शैतान नींद को वापस ले आता है, महबूबा को मना के ले आता है. चलो कि दे अल्लाह के सजदे ना कर दे, शैतान अपना काम करना शुरू कर देता. सारी रात नींद आपको जगाए रखती, आपकी महबूबा आपसे रूठ जाती. सुबह शैतान आपकी महबूबा को ले आता वापस और आप सो जाते हैं अल्लाह का नाम लिए बगैर. फिर जहाँ आपने खुदा का नाम ही नहीं लिया तो फिर दिन में तो यही होना, सारा दिन लड़ाई झगड़े ही होने, गिबतें ही होनी है. क्या होना है वहाँ पर? सोचिए मैं क्या कह रहा हूँ. पाकिस्तान की सकाफत हमारे मुल्क का सरमाया है. उस मुल्क की सकाफत को प्रमोट कीजिए. पाकिस्तान की फिल्में आगे लाइए, यहाँ से जाइए फिल्में बनाइए. मैं लोकली फिल्म बना रहा हूँ लव इन अमेरिका, लोकल आर्टिस्टों को लेकर उनसे उर्दू बुलवाऊंगा. क्यों करने लगा हूँ? मैंने कोलंबिया की एक लड़की ले रहा हूँ, उस कोलंबिया की लड़की से मैं उर्दू बुलवा रहा हूँ. अब वो कोलंबिया जब जाएगी और कोलंबिया में मेरी फिल्म लगवाएगी जाकर, उसको मैं नीचे स्पेनिश में सबटाइटल करूंगा. जब कोलंबिया में मेरी फिल्म लगाएगी तो उसको पता चलेगा कोलंबियन को, ये पाकिस्तान की फिल्म है. कहाँ जाने लगा हूँ? सेंट्रल अमेरिका में, साउथ अमेरिका में. कोलंबिया साउथ अमेरिका में, अमेरिका ये यूनाइटेड स्टेट से कोलंबिया का कोई तलक नहीं है. दिस वो एक सेपरेट बर आजम है. ये नॉर्थ अमेरिका में आता है, अमेरिका, कैनेडा एंड यूनाइटेड स्टेट्स, कैनेडा एंड मैक्सिको, कोलंबिया और उसके अलावा ब्राजील, वेनेजुएला, ये साउथ अमेरिका में आते. सल्वाडोर, निकारागुआ, इक्वाडोर, हंडुरस, ये सेंट्रल अमेरिका में आते. पैनामा कैनाल को क्रॉस करके इधर या इधर जाया जाता है. उसके अलावा हमारे पास वेस्ट इंडीज है, सेंट डोमिंगो है. ये छोटे छोटे स्टेशन हैं. कहाँ खोए हुए पाकिस्तान के डायरेक्टर? ट्रेवल करो. इंडिया वालों ने क्या किया? उन मुल्कों का जाके म्यूजिक कैप्चर किया. आजकल वो स्पेनिश म्यूजिक पे कॉपीज बना रहे हैं, उसका गाना लेते हैं, उसको कॉपी कर लेते हैं, थोड़ा सा अदर बदल किया और गाना बना के दे दिया. आधी लड़कियां नंगी कर दी, डांस करवाया, खत्म किया. जवानी फिर नहीं आनी में एक डांस है, थोड़ा देखिएगा. बहुत इंडिया के करीब लाया गया. मैं दिल्ली वाली गर्लफ्रेंड छोड़ छाड़ के उस तरह के डांस, मुख्तलिफ किस्म के डांस, मुन्नी बदनाम हुई, इस तरह के मुख्तलिफ चीज़ों को मिक्स करके उस डांस को बनाया गया. एग्जैक्ट वो चीज़ नहीं, मिलती जुलती चीज़ें डाल के बनाया गया. अब जमाना ये आ गया. एक ज़माने में हम सुनते थे अभी जा, एक गाना सुनते नूर जहान का, जाने वाले रे ठहरो ज़रा रुक जाओ. आज वो गाना लगा तो बड़ा खूबसूरत है, आज भी मज़ा आता है, लेकिन यंग जनरेशन को नूर जहान का को पता ही नहीं. हमने अपने कल्चर को आगे बढ़ाया ही नहीं, अपनी सकाफत को आगे बढ़ाया ही नहीं. हमने रोक के रख दिया उनको, उनको ढींग डा डिंग डा डिंग ना कराना शुरू कर दिया. सकाफत बदल गई, गाने बदल गए, सोच बदल गई, टाइम बदल गए. होता है दुनिया में, टाइम बदल जाता है, हर चीज़ बदल जाती है. इंसान बूढ़ा हो जाता है, चला जाता है, दूसरा आ जाता है. सोचे मैंने क्या कहा, पाकिस्तान है तो हम है ना, पाकिस्तान नहीं तो कुछ नहीं. नाज़रीन मेरे जाने का वक्त होने लगा है. कुछ अल्फाज मैंने बड़े सख्त हो सकता है इस्तेमाल किए, माफ कर दीजिएगा अगर किए हैं तो पाकिस्तान के इश्क में किए हैं. मैं हमेशा कहता हूँ ना, मैं अकेला ही चला था जान में मंजिल, मगर लोग साथ आते गए, एक कारवां बढ़ता गया. और मेरी माँ के वो अल्फाज, तुम दिए बाद मुखालिफ से ना घबराओ, ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए. नाज़रीन वाह टीवी एक ऐसा स्टेशन है जो 100% पाकिस्तानी है. पूरे अमेरिका में कहीं ऐसा पाकिस्तानी स्टेशन आपको नहीं मिलेगा जैसे कोई किसी और मुल्क की चीज़ नहीं चलती, सिर्फ पाकिस्तान. यहाँ तक कि पीटीवी पे भी इंडिया के गाने बच जाते हैं, इंडियन म्यूजिक बचता, हम नहीं बचाते. हमारा अपना एक कल्चर है.
अगर आपकी निगाह में सही कर रहा हूँ, अपने मुल्क को प्रमोट कर रहा हूँ, तो मुझे सपोर्ट कीजिए फिर, सपोर्ट अस, हेल्प अस टू बिल्ड अ स्ट्रॉन्ग टेलीविजन स्टेशन। और इसके साथ साथ अगर आपने कोई प्रोग्राम करना है, ये किया है, उसको रिकॉर्ड करने से बशर्त कि उसमें इंडियन गाने ना हों, तो हम आपकी रिकॉर्डिंग को चलाने के लिए तैयार हैं। अगर आप एक्ट करना चाहते हैं तो आजकल मैं ऑडिशन ले रहा हूँ, यहाँ पर आपको काम दूंगा। आप कहीं से भी हों, आप उर्दू बोल सकते हैं, नहीं बोल सकते तो हम बुलवा लेंगे, आपको इंग्लिश में लिख के दे देंगे, आप उसको बोल लीजिएगा, आपको करवा लेंगे, आइए आपको आगे लाएं। पाकिस्तान को यहां से बैठ के बिल्ड करें, पाकिस्तान के कल्चर को यहां से बैठ के बिल्ड करें, और हुकूमत पाकिस्तान को लेटर लिखे कि बढ़ाओ इस कल्चर को, निकालो निकालो अम्बेसियों को बाहर, कहो निकलो बाहर, बाजारों कूचों में नाक करो जाकर, हे बम बम आई एम पाकिस्तान। क्यों नहीं करते ये? नहीं करते। और फिर सवाल कीजिए कि माँ हॉस्पिटल क्यों नहीं बना, कहाँ गया वो पैसा? सोचिए, गलती हुई है तो माफ कीजिएगा, चलता हूँ। हमेशा ये कहता हूँ ना आपसे, आपने मुझे अपनी दिखती हुई आंखों से देखा, तड़कते हुए दिल से महसूस किया, सुनते हुए कानों से सुना, आप चलते हुए दिमाग सोचिए जो बातें मैंने की हैं, क्या इसमें सच्चाई है? अगर सच्चाई है तो फिर मुझे सपोर्ट कीजिए, हमारी हेल्प कीजिए, कि वाह टी वी सी टी वी वाह टी वी इस पाकिस्तान। चलता हूँ, अगले प्रोग्राम में किसी और इशू के साथ आपसे मुलाकात होगी, उस वक्त तक इजाज़त दीजिए, दुआ में याद रखिएगा, अल्लाह हाफिज़, पाकिस्तान जिंदा हो, पाइंदाबाद। की सूरत पाहों देखने हमने,
Shut it high.